प्रेस का डब्बा जो कि आयरन है। तो देखते खोल के देखते इसका पूरा नाम तो इस टाइम पे नाम याद नहीं आता। अरे प्रेस है बोले तो पता नहीं क्या बोलते हैं। तो आप लोग देख सकते कुछ ऐसा का इस बॉक्स में इसके साथ कुछ पत्री मिल रही है इसकी जन्म पत्री। तो गाइस इसके तरफ के साइड में जो कि इस तरफ में और इस तरह को दुकान है। आप लोग इसको चला कर क्योंकि मैंने इसको कई बार यूज़ कर चुका। तो गाइस आप लोगों को दिखाना भूल गया था। तो चलो गाइस आप लोग को इसको चालू करके दिखाते हैं कैसा काम करता है। वो देख सकते मैंने ऊपर लाइट को मैंने गाइस देख सकते हैं लाइट को टांग दिया और हवा में तार उधर वगैरह। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ट्राइपॉड पे लग रहा ट्राइपॉड है जो कि टूट चुका ट्राइपॉड। तो चलिए आप लोग को हम इसको दिखाते हैं कैसे काम करता है। तो इसको निकाल के सबसे पहले आप लोग को दिखाते हैं। आप ये देख सकते हैं हमारे पास इतनी बड़ी कोड है जो कि लीड बोलते हैं इसको। तो आप देख सकते हो कुछ ऐसा है इसका।